सभी दोस्तों को नमस्ते, प्रणाम, जय श्री राम। दोस्तों, मैं हूं AKM योग 19। दोस्तों, मैं इस समय जो हूं, मैं अभी गुड़गांव में हूं और ये अभी का समय जो है ये 5:30 हो रहा है। देख सकते हैं आप 5:30 बजे की समय की मौसम, जो किस तरह का मौसम बना हुआ है। ये ऊपर जो ये पुल देख रहे हैं, ये मेट्रो स्टेशन का पुल है। और सबसे पहली बात तो ये है दोस्तों कि जो मैं यही कहूँगा, मेरे चैनल पे बहुत सारा ही कठिन योग आसन भी है और शॉर्ट वीडियो में मैंने डाल रखा हूँ। आप योग भी देख सकते हैं, क्योंकि मैं खुद ही अपने हाथों से मोबाइल पकड़ करके देख सकते हो। मेरा शॉप है यहाँ पे गुड़गांव में। अभी शॉप पे से मैं आकर के इधर आकर के जो है मैं वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, मैं बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बता रहा हूँ, बहुत ही महत्वपूर्ण बात बता रहा हूँ, जो मेरे पास बहुत सारा भगवान की दया से और आप सबों की कृपा से, स्नेह से, आशीर्वाद से जो है मेरे दिमाग में बहुत सारा अनुभव है। और हम इनसे पहले जो है टीबी पेशेंट थे और टीबी पेशेंट से मैं आज टावर पेशेंट हो चुका हूँ। जो टावर के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से मैं अपना अनुभव, अपना ज्ञान, अपना जो कुछ भी है, अपना शक्ति मैं आप सबों को सोशल मीडिया के माध्यम से मैं आप सबों के पास शेयर कर रहा हूं। मित्रों, मैं यही कहूँगा, मेरे वीडियो को आप अपने जीवन में उतारने की प्रयास करें। और मेरी उम्र जो है 79 का जन्म है। आप जोड़ सकते हैं जो कितना उम्र मेरा हो रहा है, और इस उम्र में मेरा आप योग देखेंगे। तो मित्रों, इस चढ़ते सर्दी की मौसम में जो है लोगों को सर्दी, जुकाम, खांसी का परेशानी हो जाता है। शुरुआत की सर्दी रहता है, तो मैं यही कहूँगा। और जोड़ों की मान के चलो, बहुत सारे आदमी को जो है सही में दर्द, कमर में दर्द, घुटने में दर्द भी हो जाता है। तो इन दर्द से छुटकारा पाने के लिए, इन दर्द से, सर्दी जुकाम से मुक्ति पाने के लिए, अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए वो मैं बता रहा हूँ। दोस्तों, जिनको भी सर्दी जुकाम है, कमर में दर्द है, जोड़ों में दर्द है, तो सबसे पहले मैं यही कहूँगा, आप पानी का सेवन जो है, गुनगुना पानी पीने का प्रयास करें। इनसे होता क्या है कि तो आपकी जो है सर्दी जुकाम खांसी भी छूटेगा और आपकी जोड़ों का दर्द भी कम होगा। और जिनको भी जोड़ों में दर्द रहता है, सर्दी जुकाम रहता है, तो वो थोड़ा चावल कम खाएं, रोटी खाने की प्रयास करें और गुनगुना पानी पिए। तो मित्रों, बस मैं यही कहूँगा, जो इतना सेवन करे। और उसके बाद जो है मैं पतंजलि से जुड़ा हुआ हूँ और ये पिरांतक तेल से मालिश करें और नाक में जो है थोड़ा सरसों का तेल भी डाल लिया करें। इससे होता क्या है, तो सर्दी जुकाम खांसी जो है ये आपको नहीं होगा। और कहीं भी सफ़र में चले, शहर में चले, तो थोड़ा मास्क पहनने की प्रयास करें। धन्यवाद।